मीशो से सुबह सुबह एक पार्सल आया। देखते इसमें क्या है। पहले तो नमस्कार दोस्तों, आइए अनबॉक्सिंग करते हैं। इसमें क्या है। और मैं वॉइस ओवर पहली बार कर रही हूँ तो पता नहीं कैसा होगा। और ये स्टील का हैगा, मसाले रखने के लिए। ये इसमें ना लिड लगी थी कांच की, तो ठीक है। और इसके साथ एक चम्मच भी मिलती है मेरी फिंगर टिप जितनी। और ये छोटी छोटी कटोरियाँ मिलती हैं। ये भी ठीक ठाक थी, इनका क्वालिटी भी ठीक था, मतलब ओके ओके था सब कुछ। कुल इसमें ना टोटल 7 था। स्टील की क्वालिटी भी अच्छी है, ले सकते हैं आप मीशो से। इसका मैं डाल दूँगी उसमें अपने वीडियो के नीचे। ऑल ओवर सही था, मुझे अच्छा लगा, आप ले सकते हो।